दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि पत्नी और पत्नी कैसे रहें। क्योंकि बहुत लोग कमेंट कहते हैं कि सर आप इस पे भी आप वीडियो एक बनाएं, प्यार मोहब्बत पे तो बहुत वीडियो बनाएं। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो और कमेंट करो और शेयर जरूर करना है दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं पत्नी पत्नी एक दूसरे से लड़ाई क्यों करते हैं और कैसे करते हैं और कैसे नहीं होना चाहिए, उस टॉपिक पे हम बात करें। बहुत सी लोगों के कमेंट होता है कि सर आप एक अपने लाइफ पार्टनर पे वीडियो बनाइए। हम लोगों के बहुत लड़ाई झगड़ा होता है तो मैं उस पर आज वीडियो बनाने वाला हूँ कि कैसे रहें। तो पहले हम पति की आदतें बताते हैं कि पहले वो अपने आदतें कैसे सुधारें। क्योंकि पति हमेशा बाहर रहते हैं तो पत्नी को हमेशा कंफ्यूजन होता है या बहुत सी चीजें होती है, तो उसको आप रियलाइज ना कराएं या अपना कमजोरी या अपना कभी भी वो सच साबित होने की कोशिश मत कीजिए। क्योंकि सच साबित करते रह जाएंगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो उसको कैसे हैंडल करना है इसके बात पे हम करते हैं, चर्चा करेंगे। तो जैसे ही हमारा पहला फर्ज होता है कि अपना घर को मेंटेन रखना, सब कुछ ठीक है। पहला काम आपका ये है कि सब अपने सामान घर का जो भी मेंटेनेंस है आपको वो पूरा करना है, खर्चे बड़े जो भी हो। उसके बाद झगड़ा का कारण में एक पहला कारण हो जाता है कि अगर पत्नी आपको कोई चीज बोले, कोई चीज अगर आपको डिमांड करती है तो उसको हाँ करना है कि हाँ लाना ही आपको देना है। अगर उस समय अगर कोई चीज डिमांड आपसे कर रही है, मांग रही है, तो अगर उसको आप ना कर देंगे तो उसी समय झगड़ा हो जाएगा। तो उसी को हाँ भाई ला देंगे, ठीक है ला देंगे, वो बात हो गई। दूसरी बात होता है कि आप कहीं भी गए तो एक दो बार घर में जरूर फोन कीजिए आप, हाल चाल लेने के लिए। जो भी बहुत सी चीज होती है, घर में प्रॉब्लम होता है, तो उस चीज को करने के लिए आप एक दो बार घर में फोन करना चाहिए। बहुत लोग होते हैं फोन ही नहीं करते हैं, चलो आज के शाम को देखेंगे सब ठीक हो। नहीं, आप घर से बाहर रह रहे हो 10 घंटा 12 घंटा, तो एक दो बार तो फोन जरूर बनता है यार। तो एक दो बार 2-4 मिनट बाद टाइम निकाल के आप जरूर एक बार फोन करें आप। क्योंकि उससे आपको ही फायदा है। पहले दूसरा काम ये हो गया। और तीसरा जो काम है कि हफ्ते में एक आध बार, क्योंकि पत्नी आपके घर में है, आप तो बाहर में चले जाते हैं, ड्यूटी ऑफिस चले जाते हैं, तो थोड़ा मन आपका इधर उधर हो जाता है। वो आप घर में अकेले हैं तो उनका भी एक जगह दिमाग या दिल मन नहीं लगता है, बहुत सी चीज है तो चिढ़ भी जाती है। तो हफ्ता में एक दो बार उनको घुमाने के लिए, एक बार छुट्टी है तो आप 1-2 घंटा के लिए ले ही जाए कहीं तो घुमाने के लिए। तो उससे क्या होगा कि आपको बहुत सी चीज है जो आपके ऊपर डिपेंड नहीं करेंगे और गुस्सा भी नहीं करेंगे जो आपकी पत्नी है। तो ये तो हो गई पति की बात। अब आते हैं पत्नी की बात की पत्नी को कैसे रखना चाहिए। पति तो अपना फर्ज पूरा कर लिए, याद रखना ये करना ही है, ये तो लड़ाई होते रहेगी फिर छोटी छोटी बातों के लिए। तो छोटी छोटी बातों को उनकी केयर करें, आप ध्यान रखें क्योंकि ये उनको अच्छा लगेगा। चलो अब पति का फर्ज तो हो गया, पत्नी की बात करते हैं। अब पत्नी को क्या करना चाहिए। बंदा अगर आपका ऑफिस से आ रहा है, तो ऑफिस से आ रहा है तो उसको कुछ देर बैठने दीजिए, रिलैक्स होने दीजिए। क्योंकि ऑफिस में बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कभी कभी दिमाग पे बंदे के हावी हो जाता है। तो कभी अगर किसी बात पे चिढ़ रहता है तो 2-4 दिन 10 मिनट के लिए पहले पानी उनी पी ले, पूछिए आप। पानी जरूर देना है उनको। गर्मी के दिन है तो पानी दे, ठंडी के दिन है तो और कुछ गर्म करके दे उनको थोड़ा देर के बाद। और उनको आते ही समय कुछ ऐसा बात ना करे कि जो उनको और चिढ़ बढ़ जाए, ठीक है। तो ऐसा बात नहीं करना है आपको, इस बात को आपको ध्यान रखना है कि कोई भी बात आप कह रहे हैं तो उनको थोड़ी देर बाद कहें या खाना वाना खाने के बाद कहें। तुरंत ही नहीं, ऑफिस से आने के बाद तुरंत ही नहीं कहना है उनको कुछ। उससे आपको बहुत, क्योंकि उनका दिमाग अगर किसी कारण गलत है, कंफ्यूजन है, बहुत सी चीज़ों से टेंशन होता है, बाहर में बंदा जो रहता है मार्केटिंग का काम करता है या
बिजनेस में काम करता है या ऑफिस में काम करता है, किसी जॉब करता है, तो बहुत चीज दिक्कतें होती है, सामना करते हैं। तो घर से अगर बंदा आया आपका घर में, तो कुछ देर उसको रिलैक्स होइए, प्यार से ठंडा उंडा पानी दीजिए, खाना वाना कुछ, उसके बाद भी कुछ अगर कुछ घर में हो भी गया तो थोड़ी देर बाद ही बताएं। तो उससे क्या होगा कि वो बंदे का दिमाग शांत हो जाएगा, तो उसको ध्यान से समझेगा या करेगा। पत्नी का ये जो बात होती है कि आते ही कुछ बताया नहीं, जो दिन भर का भड़ास है उसको उतार दिया, वो बंदा क्या होगा कि दिन भर वो जो उधर से जो आया उसने लौट दिया, तो आपस में टकराव हो जाता है। तो ये चीज को नहीं करना, आपको कुछ देर सोच के समझ के उसके बाद ही कुछ करना है। तो इससे आपकी जिंदगी में छोटी छोटी गलतियां और छोटी छोटी बातें से झगड़ा नहीं होगी, ठीक है। छोटी छोटी बातों या छोटी छोटी झगड़ा से चिड़ हो जाता है, तो वो चीज आपको नहीं होगी। क्योंकि अगर वो ख्याल आपका रख रहे हैं, पति आपका ख्याल रख रहे हैं, तो पत्नी का भी फर्ज बनता है कि ख्याल रखे। और उनके सामने आपको, सामने क्या, उनके सामने किसी के सामने उनको आपको किसी भी कीमत पे ऐसा कोई बात ना कहें कि उनके दिल पे लगे, या कोई ऐसा काम ना करे जो उनको झुकना पड़ जाए। क्योंकि पति का जो शादी होने के बाद ना, जो पति का जो इज्जत हो जाता है ना, पत्नी के हाथ में होता है। पहले उनके माँ बाप के होता है हाथ में, जब शादी हो जाती है तो उनके पत्नी के हाथ में चल जाता है। तो पत्नी को ये बात को ख्याल रखना चाहिए कि हमारे पति किस बात पे उसका दिल दुखता है, या क्या बात हम करेंगे कि उनका दिल दुखेगा, या क्या ऐसा काम कर देंगे कि उनका दिल दुख रहा है, या उनके समाज में गलत ये चीज से हमारा उनका कोई समाज में बोलचाल ना हो या कोई गलत बात ना बोले। तो वो चीजों को पत्नी को ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। तभी ये छोटी छोटी झगड़ा आपको नहीं होगा या चिड़ नहीं बनेगा, क्योंकि आप उनका ध्यान रख रहे हैं। तो जाहिर सी बात है वो भी आपका ध्यान रखेंगे। तो आपको अगर घर में दो ही हैं तो मिलजुल के रहना चाहिए और ध्यान रखना चाहिए एक दूसरे को, कि आप एक दूसरे को नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा। आप ऐसा काम करें कि आपको समझाने के लिए कोई और ना जाए, आपके घर में कोई और ना आए, आप खुद उनको समझाने जाए। अगर पति आपको अगर कोई बात कह रहे हैं तो उस पर तुरंत आपको ध्यान देना, फोकस करना है, क्योंकि जिंदगी उन्हीं के साथ आपको निभाना है। कितने लोग होते हैं कि अपने मायके के फेर में रह जाते हैं, ज्यादातर उन्हीं का बात करते थे, तो वो चीज आपका काम नहीं देने वाला है। आपका काम आपका पति दो ही देंगे। तो छोटी छोटी बातों को उनका ध्यान रखें, तो आपको जाहिर सी बात है आपका झगड़ा कभी घर में नहीं होगा। और छोटी छोटी बातें, कभी एक जगह बर्तन होता है तो आवाज करता है, तो उसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, प्यार से समझाइए। अगर एक व्यक्ति अगर गर्म हो रहा है तो दूसरे व्यक्ति को झुक जाना चाहिए या चुप होना चाहिए कुछ टाइम अगर एक व्यक्ति गर्म हो रहा है तो दूसरे व्यक्ति को चुप होना चाहिए कि वो बात क्या कह रहा है, और सुन लेना चाहिए चुपचाप। अगर दोनों एक इकट्ठे आप गर्म हो जाएंगे या दोनों इकट्ठे बहस करने लगेंगे तो बात आगे बढ़ जाएगी आपको। ये बात को आपको ध्यान रखना है कि कभी भी अगर एक व्यक्ति गर्म हो रहा है तो दूसरे व्यक्ति को ठंडा रहना चाहिए, क्योंकि ठंडा और गर्म दोनों साथ रहेगा तभी आपका जो करेंट है वो प्रॉपर बताएगा। अगर दोनों गरम गरम एक बार मिल जाएंगे तो बल्ब तो फ्यूज होना ही होना है किसी भी कीमत पे। तो ऐसी ये चीज नहीं करना है।